इस वक्त ये आ चुका हूँ फिर एक बार ये डंपर्स के पास, और ये अभी गाड़ियां आई हैं यहाँ पे। ऐसा हो गया गाड़ी चलाते हुए। इसका नाम क्या है गाड़ी का? ये व्हील जो है ये कितना अरसा चल जाता है ये वाला? ये गाड़ी के कौन सा मॉडल है ये वाली? सिलेंडर है ये वाली? 6 सिलेंडर है। 6 सिलेंडर है। हाँ। इंजन तो बड़ा हैवी होगा। हाँ। अच्छा, गाड़ी की कितनी कीमत होगी? लोग एक्सीडेंट कम करते हैं, हमारे पंजाबी एक्सीडेंट बड़े करते हैं, उसकी क्या वजह है? कोई मसाइल तो नहीं आते आप लोगों को गाड़ी जब लेके आते हैं कि जी पुलिस वालों के और इस तरह के? कोई होता है इस तरह के आपको परेशानी? पंजाब तो ज्यादा तंग करता है ना। अच्छा, अभी कैबिन में क्या कुछ है? इस गाड़ी के कितने गेयर्स हैं ये बताएं। सोने के लिए भी जगह पड़ी हुई है, ये सो सकते हैं यहाँ पे। अच्छा, तो अब ये बताएं ये डीजल कितना खा लेती है, कितना डीजल लेती है ये डीजल? तो क्या ये गाड़ी पुराना मॉडल है, खराब ज्यादा होती है कम होती है? बस ऑयल कितने अरसे बाद चेंज होता है इसका? तो पैसे कितने के बचा लेती है महीने के? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इस वक्त ये आ चुका हूँ फिर एक बार ये डंपर्स के पास, और ये अभी गाड़ियां आई हैं यहाँ पे। ये 6 बजे से पहले यहाँ से आगे जा नहीं सकती, इसलिए यहाँ पे ये रुकती हैं। तो हमने इनसे पूछते हैं कि ये एक भाई बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक है, ये ठीक है। आपकी कौन सी गाड़ी है? ये वाली है। अच्छा, ये कहाँ से आ रही है? हाँ जी, कुछ। एक सेकंड, ये हमें 2-3 बातें तो बता दें। अच्छा, ये क्वेटा से आ रही है। आपका नाम क्या है? अहमद खान। अहमद खान। अहमद खान भाई बताएं कितना अरसा हो गया? अभी तो छोटी सी उम्र है और अभी से ट्रक के ऊपर ही आ गए। क्या कर रहे? उधर गरीबी है। गरीबी है? तो हमने तो ये सुना है क्वेटा बड़ा अमीर है, वहाँ पे बड़ी मादनियात है, सारा कुछ है, कोयला है। तो कितना अरसा हो गया गाड़ी चलाते हुए? 2 साल। 2 साल हो गए। तो क्या मजा आ रहा है इसमें? अभी ड्राइवर हो गए पूरे? पूरा। अच्छा, कौन सी गाड़ी है? गाड़ी के बारे में थोड़ा सा बताएं, इधर आएंगे। हाँ, ये कौन सी, इसका नाम क्या है गाड़ी का? सुपर। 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 कितने व्हीलर है ये? 10 व्हील है। 10 व्हील है। अच्छा, ये व्हील जो है ये कितना अरसा चल जाता है ये वाला? 2 लाख का जोड़ी है। 2 लाख का जोड़ी है तो कितना अरसा चल जाता है? 1 साल। 1 साल पूरा? जिस तरह का भी रोड हो या रोड अच्छा होना चाहिए तब ये चलता है 2 साल। अच्छा, तो ये बन गया 20 लाख के, तो सिर्फ व्हील बन गया है। अच्छा, तो कहाँ से लेते हैं ये? उधर से, कोयटा से? कुठारी। अच्छा, ये तो फिर वहां से तो वो दूसरे भी मिल जाते होंगे, स्मगल वाले? नहीं, वो काम नहीं कर रहे वाला। अच्छा है। अच्छा होता है ये। तो ये बताएं कि इसके अलावा ये गाड़ी के कौन सा मॉडल है ये वाली? 96 मॉडल है। और अभी ये क्या चीज लेके आई है? वो कोयला, कोयटा से। और कहाँ पे कोयला उतारा? फैसलाबाद। फैसलाबाद में। और उसका कितना किराया लिया? 2,50,000, 3 लाख। 3 लाख रुपए उसका किराया लिया। और आप कितने ड्राइवर हैं? 2 ड्राइवर हैं। दूसरे सीनियर हैं, बड़े हैं आपसे? और जो वो ड्राइवर की तनख्वाह अलग है, आपकी कितनी तनख्वाह है? 15। और उसकी? 20। और कमीशन? 15 चक्कर का? आपको और उसको? उसको कितना? तनख्वाह 20 है, कमीशन 15। अच्छा, 15 एक चक्कर का। अच्छा, अब जनाब आगे गाड़ी की तरफ आए, तो गाड़ी की कितने सिलेंडर है ये वाली? 6 सिलेंडर है। 6 सिलेंडर है। इंजन तो बड़ा हैवी होगा। अच्छा, और ये कितना वजन उठा लेती है? 40 भी है। 40 टन? 35 भी है, 30 भी है। अच्छा, ये पुराना गाड़ी। अच्छा, इधर से अभी पत्थर कहाँ पे लेके जाएंगे? वो रहीम खान तक। रहीम खान? वहाँ पे ऑफलोड करेंगे, फिर कहाँ पे, वहाँ से क्या लेंगे? रहीम खान से आटा लोड करेगा कोयटा। अच्छा, फिर कोयटा जाएंगे। अच्छा, खाली नहीं जाना गाड़ी ने? नहीं। गाड़ी ने कोई ना कोई चीज लेके चलना है, ऐसे ही है ना? अच्छा, तो ये बताएं अभी ये गाड़ी की कितनी कीमत होगी? 1 करोड़, 1 करोड़ 20, 1 करोड़ 30। अच्छा, दान लोग एक्सीडेंट कम करते हैं, हमारे पंजाबी एक्सीडेंट बड़े करते हैं, उसकी क्या वजह है? तो पठान अच्छा चला क्या है ना। अच्छा जी, ये गाड़ी का कैबिन है और अभी हम कैबिन के अंदर चढ़ते हैं कि और कैबिन आपको दिखाते हैं और मज़ीद जो खान साहब से सवाल करते हैं। ऊंचा बड़ा होता है, इसकी ऊंचाई होती है और मेरे ख्याल में इसी वजह से ज़्यादातर जो है ना वो, चूँकि ऊपर ड्राइवर बैठे होते हैं तो नीचे वाले मोटरसाइकिल वगैरह इनको वैसे ही नज़र नहीं आते। क्या ख्याल है खान जी, ऐसे ही होता है? ऊंचाई कैसे है? ठीक है। अच्छा, ये गाड़ी का अलग शुक्र है, इंटीरियर है, अंदर से है, कैबिन है। तो आप कोयटा से आए हैं,
तो ये बताएं यहाँ पे कैसा लगा है? अभी तो बड़ी गर्मी नहीं है शदीद, तो आपको तो और ज़्यादा लगती है? गर्मी है, गर्मी ज्यादा है। क्वेटा तो अच्छा है ना? क्वेटा तो फिर बहुत अच्छा। अच्छा ये उधर बताएं कि सर्दी है ना, इधर गर्मी बहुत है। यहाँ पे कोई मसाइल तो नहीं आते आप लोगों को गाड़ी जब लेके आते हैं कि जी पुलिस वालों के और इस तरह के, कोई होता है इस तरह के आपको परेशानी? पंजाब तो ज्यादा तंग करता है ना। अच्छा क्वेटा तो कुछ भी नहीं। अच्छा, लाइसेंस वगैरह बना हुआ है आपका? लाइसेंस नहीं बना हुआ तो तंग तो करेगा फिर, लाइसेंस तो नहीं बना हुआ। हाँ, दूसरे उस्ताद का बना हुआ है लाइसेंस, इस वजह से उसको कुछ नहीं कहते? नहीं। ज्यादातर वो गाड़ी चलाता है या आप चलाते हैं? नहीं, हम भी चला रहे हैं और हमारा भाई भी चला रहा है। अच्छा, वो भाई है सगा आपका? अच्छा, तो ये बताएं कैबन की क्या सूरत हाल है अभी? कैबन में क्या कुछ है? इस गाड़ी के कितने गेयर हैं ये बताएं इसके बारे में। यार वो 6 गेयर है और वो एक दाना 10 गेयर है, एफएम वाला ना, फर्क है ना। अच्छा, इसके 6 गेयर हैं। ऑटो है ये मैनुअल है? ये खुद लगाने पड़ते हैं ये सारे ऑटो मैनुअल गियर होंगे, पुराना मॉडल जो है। अच्छा, तो इसमें वैसे एसी वगैरह तो कोई नहीं है? कोई नहीं। तो फिर तो गर्मी और ज्यादा लगेगी। कोई एसी बहुत ज्यादा है तो एसी वाली गाड़ी में कोई जाए वो ज्यादा अच्छी नहीं है? हम इस चक्कर जाएगा इंशाल्लाह बनाएगा। अच्छा, अब एसी वाली में जाएंगे। तो ये किसी की है या अपनी है ये वाली गाड़ी? नहीं अपनी। अच्छा, ये नहीं चलाते आप तो ड्राइवर है ना, गाड़ी तो किसी और की नहीं है, मालिक कोई और है गाड़ी का? नहीं हम। अच्छा, गाड़ी के मालिक भी आप खुद हैं? अच्छा, गाड़ी अपनी है। तो फिर अब क्या अपनी लेंगे ये? कोई एसी वाली लेंगे? अच्छा, तो ये पीछे सोने के लिए भी जगह पड़ी हुई है, ये सोच सकते हैं यहाँ पे। अच्छा, तो अब ये बताएं ये डीजल कितना खा लेती है, कितना डीजल लेती है ये? डीजल अगर 1000 भी लेती है, 700 भी लेती है। नहीं, कितने किलोमीटर चल जाते हैं डीजल? 1000 किलोमीटर, 1000 लीटर की इसकी टंकी है ना? 1000 लीटर जाएगा कराची तक, कराची से हैदराबाद से फैसलाबाद तक, तो सरगोदा से क्रस लोड करेगा, रिमेर खान से 8 लोड करेगा, उठा जाएगा। अच्छा, ये सारे 1000 लीटर में चला जाएगा? नहीं, और 200 और पाकिस्तानी डालेगा। अच्छा, वो डालेगा 1200। ज्यादातर उधर से लेके आते हैं डीजल, कोटा से डलवा के। तो वो तो बड़ा सस्ता नहीं है डीजल, वो तो खर्चा फिर कम हो जाता है। कोटा तो सस्ता, इधर भी बहुत महंगा है। उधर क्या रेट है डीजल का? उधर 230 220 है ना। हमने सुना था 15-20 रुपए लीटर है। नहीं, 220-30 है। वो तो ज्यादा नहीं रेट? नहीं। तो वो जो ईरानी डीजल है वो तो सस्ता नहीं पड़ता? उधर फर्क है ना। अगर जो पंप ज्यादा है, एक पंप वाला 250 है ना, अगर किस्त नकद होएगा, इस चक्कर पे तो थोड़ा महंगा है ना। तो क्या ये गाड़ी पुराना मॉडल है, खराब ज्यादा होती है कम होती है? बस तो चलाओ से फर्क है। अच्छा, चलाओ नॉर्मल से चलाओ, अगर थोड़ा ज्यादा नहीं करेगा, अगर स्पीड चलाया तो फिर अच्छा थोड़ क्या। अच्छा, फिर ज्यादा खर्चा निकालती है? कितना खर्चा निकाल लेती है महीने के? कितने की इसकी मुरम्मत के होते थे पैसे? यार 50-60 हजार हो गया बस। तो मोबाइल कितने अरसे बाद चेंज होता है इसका? 2 महीने। 2 महीने निकाल लेते हो? चलाने की कोई नहीं है कि जितने किलोमीटर बाद मोबाइल तब्दील होगा, ऐसे नहीं है? नहीं। अच्छा, ये अक्सर कहते हैं ना कि पुरानी जो चीज़ है वो उसकी ज़्यादा पावर है, तो क्या फ़र्क है? जो नई गाड़ियाँ एफएम की आती हैं, एफएम भी पावर है, ये भी पावर है। अच्छा, ये इसकी अच्छी खासी पावर, पहाड़ियों शाड़ियों पे सही चढ़ जाती है। अच्छा, तो पैसे कितने के बचा लेती है महीने के? महीने के 2 लाख 3 लाख बस कम नहीं बचाती है? हमने तो सुन रखा है 5-6 लाख बचते हैं। बस क्या है। अच्छा, तो कभी ऐसे होता है कि इसको चक्कर ना मिले या मिलती रहती है इसकी वो लोड मिलता रहता है आगे? कोई ऐसा तो नहीं होता कि गाड़ी रुक जाए और कोई आगे से वो इसको ना मिल सके? नहीं। अच्छा, चली रहती है? नहीं। अच्छा, तो आपने जब भी आना है सरगोदा में, यहाँ से फिर क्रश लेके जाते हैं? ऐसे ही है? अच्छा, अभी ये 40 टन इसमें लोड कर लिया या अभी करेंगे इसको लोड? नहीं, 40 टन अभी कर लिया लोड। और अब इंतजार कर रहे हैं यहाँ पे 6 बजे तक का। 6 बजेंगे तो फिर आप जा सकते हैं। ऐसे ही है ना? हाँ। खान जी, नंबर क्या है, फ़ोन नंबर हमारा, कोई दोस्त आपसे रब्ता करना चाहे? 0312 80 31 804। चले खान जी, बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी अच्छी हमारे दोस्तों को मालूमात दी हैं जी। हमारे दोस्तों, अगर कोई इसमें मज़ीद सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं हमें कमेंट्स करके। और ये जो गाड़ियां हैं जितनी ज़्यादा होती हैं उतने फिर इसके ज़्यादा पैसे बनते हैं, ख़र्चे भी इसके ज़्यादा होते हैं और कमाई भी इसकी बड़ी ज़्यादा होती है। ऐसे ही है ना खान जी? हाँ। चलें, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू।